ये देखो मेरी एंजल वाली कैंडी, और ये देखो मेरी पांडा वाली कैंडी, और मेरे पास तो बस ये फूल है। हे देख गरीब, हमारे पास इतने सारे फूल है, चल भाग गरीब कहीं के यहाँ से। इन लोगों ने मेरी बेइज्जती कर दी। क्या आप अंकल मेरे लिए एक कैंडी बना सकते हो? बेटा उसके लिए पैसा लगता है। चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए एक कैंडी बना ही देता हूँ। दोस्तों ये बच्चा बहुत ज्यादा गरीब है, इसलिए मैं इसे बिना पैसे लिए इसके लिए कैंडी बना रहा हूँ। क्या दोस्तों अभी आप लोग मुझे लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे? प्लीज दोस्तों उस गरीब को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे वो बेटा ये लो बातों में कैंडी बन गई। अरे वाह अंकल ये तो बहुत अच्छी है। ये देखो दोस्तों मेरे पास भी कैंडी है। अरे वाह ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छी है। क्या तुम ये हमें दे सकते हो? नहीं मैं नहीं दूंगा।